नमस्कार मित्रों, कविता घर में आपका हार्दिक अभिनंदन है। मेरी आज की कविता का शीर्षक है एक वृक्ष की करुण व्यथा। ये कविता आधारित है पर्यावरण असंतुलन पर। लगातार प्राकृतिक संसाधनों के दोहन के कारण जो प्राकृतिक असंतुलन पैदा हुआ है, उसके कारण हमें अनेकों प्राकृतिक आपदाओं का सामना करना पड़ रहा है। अधिक कष्ट झेलना पड़ा हमारे जंगलों को, पेड़ पौधों को। सोचिए मित्रों, अगर पेड़ पौधों में बोलने की क्षमता होती तो अपनी वेदना वो किस प्रकार व्यक्त करते, उसी पर आधारित है ये कविता एक वृक्ष की करुण व्यथा। पर्यावरण दिवस पर मित्रों सुनो सुनाए एक कथा, जंगल में मंगल करते एक वृक्ष की करुण व्यथा। हरा भरा विशाल काय अपनी धुन में लहराता सा, हवा के झोंकों में हिलता गाता और मुस्कुराता सा। सबको भाता और लुभाता खड़ा मस्त वो मतवाला, लेकिन एक दिन सहम उठा आता देख कुल्हाड़ी वाला। अपने वंश को विनाश में घिरता उसने देखा था, अपनी आंखों से अपनों को कट कर गिरते देखा था। अपना अंत देख निकट डरते डरते मुंह खोला, कप कपाते होठों से हाथ जोड़कर यूं बोला, हे स्वामी, इस सेवक को क्यों मारना चाहते हो? किस कारण मुझे मौत के घाट उतारना चाहते हो? ना कुछ किसी से मांगा है, ना कुछ किसी से लेता हूँ, निष्कपट निस्वार्थ खड़ा मैं सबको सेवा देता हूँ। मैं धरती की कोख से उपजा, इसी की गोद में बड़ा हुआ, अपने बलबूते पलकर अपने पैरों खड़ा हुआ। प्रकृति के संरक्षण में हर दिन हर पल अर्पित था, परमार्थ और सेवा में जीवन सदा समर्पित था। बना के छाता शाखाओं का धरती का ताप मिटाया है, हवा की गर्मी खुद पीकर सबका संताप मिटाया है। प्रदूषण से रक्षा करके वातावरण को स्वच्छ किया, शुद्ध हवा प्रसारित कर प्राणी जीवन स्वस्थ किया। स्वयं कष्ट झेल कर मैं सबको हर्षित करता हूँ, ताप घटाता दबाव बनाता बादल आकर्षित करता हूँ। जड़ों से भूमि को जकड़ मिट्टी स्खलन बचाता हूँ, जल संरक्षण और संचय कर पानी के स्रोत बनाता हूँ, जिससे झरने नदियाँ बहती और सभी की बुझती प्यास। विद्युत उत्पादन और सिंचाई से होता चारों ओर विकास। मेरी अनेकों प्रजाति हैं, भिन्न उपयोग और भिन्न आकार, लेकिन हम सभी के अंग अंग में औषधियों के भरे भंडार। सूखी पत्ती झड़कर गिरती खेतों की खाद बनाती है, सूखी टहनियाँ गरीबों के चूल्हों में आग जलाती है। जब सूख के मैं गिरता हूँ होता जीवन का अवसान, भवन यंत्र मशीनें बनती और घर का साजो सामान। काम सभी के आया हूँ, सबको हैं खुशियाँ बांटी, बना खिलौना बच्चों का तो कभी बुजुर्गों की लाठी। अंतिम सफर में कंधों पर सैया बनकर साथ चला, अंतिम संस्कार में भी मैं ही सबके साथ जला। मानवता के काम आया यह सोचकर खुशी मिली, मिटकर भी सेवा कर पाया जीवन को सद्गति मिली। जिंदा रहते सेवा में मैंने जीवन सदा गुजारा है, मृत्यु के बाद भी इस शरीर पर पूरा अधिकार तुम्हारा है। तन मन से सेवा कर पाऊं ये अवसर एक बार तो दे दो, तुम्हें समर्पित जीवन सारा पर जीने का अधिकार तो दे दो। जीवित रहा तो आगे भी मैं अपना वंश बढ़ाऊंगा, धरती पर हरियाली का आवरण हरित चढ़ाऊंगा। पशु और परिंदों की शरण बनेगी मेरी काया, फल पत्तों से भूख मिटेगी और मिलेगी शीतल छाया। शाम सवेरे मधुर स्वर में कू कू कोयल चहकेगी, मेरे फूलों की सुगंध से सारी दुनिया महकेगी। मत भूलो कि धरती माँ है, मत भूलो कि धरती माँ है, पौधे हैं श्रृंगार धरा का, अपने हाथों वृक्ष काट कर चीर हरण मत करो माँ का।
वृक्ष ना होंगे तो गर्मी चिनगारी बढ़ शोला होगी, हरियाली से वंचित धरती आग का एक गोला होगी। मौसम की त्रासदी से दहकेंगे धरती और आकाश, सूखा बाढ़ और अकाल से होगा चारों ओर विनाश। तेरी आने वाली पीढ़ी सह न पाएगी ये कष्ट, प्राणी जीवन मिट जाएगा, सृष्टि हो जाएगी नष्ट। तो खुरपी उठा ले नरेश चंद्र, खुरपी उठा ले नरेश चंद्र, ये आरी और कुल्हाड़ी रख दे, वृक्ष लगाकर हरियाली से धरती माँ की काया ढक दे। वृक्ष लगाकर हरियाली से धरती माँ की काया ढक दे। धन्यवाद दोस्तों। यदि कविता पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट अपनी मर्जी से करें, और हाँ, मेरे इस पेज को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार।